जल्दी भाई क्या लेके पकड़िए। आ ये रही सब है? क्या है? अरे ये वही सामान है जो हम डीमार्ट से लेकर आए थे। अच्छा तो सारी आज अनबॉक्सिंग करनी हाँ है। हाँ चल स्टार्ट कर। हाँ तो ये डब्बे किस लिए अरे है? इसमें राशन डालेंगे, राजमा और छोले। ये कौन सा कार्डबोर्ड उठा अरे लाई? चॉपिंग बोर्ड है, क्या सब्जी कटिंग तेरे के काम लिए की चीज भाई? और नहीं है। ये क्या, ये शेविंग ट्रिमर है? अरे भाई पीलर है, ये से खीरा छीलते अच्छा हैं। ये तो कपड़े टांगने का हो गया। नहीं भाई ये किचन में किचन कड़छियाँ का लटकाने सामान का है। है। और ये तो पता है मेरे को क्या है, तेरी हेयर क्लिप्स है ना? नहीं भाई ये है। क्लोथ क्लिप्स है, जब तू कपड़े धोएगा ना इसी से और सुखवाऊंगी। ये आम रस के लिए, रेड वाला मेरा, ब्लू वाला तेरा। ये लिए दोनों सब मेरे हैं, रखने एक में लिए। मैंगो एक में चॉकलेट। ये तो मेरे को पता है क्या है, इससे तो ये रूम में बच्चों- खुशबू हो जाएगी। हाँ हाँ जल्दी खाली कर, हो गया क्या? हाँ हाँ सब खाली हो गया, बस ये सीजर ही बची है, देख। ओ ये ये कोई नेचर है, मामूली धनिया सीजर कटने नहीं है, के इससे लिए। धनिया कटती है। ये ले सारा सामान हो गया, ले जाइए। खत्म हो गया, चल ठीक है मैं रख के आती हूँ। बस काम खत्म। चलो वो गई, अब ये सारे चिप्स और ये भाई, सब चिप्स निकाल मेरे। दिया ही और ओ बढ़िया, ये सब क्या? खा रहा है अकेले ये। भाई इसकी बहन को देख लिया। सॉरी सॉरी सॉरी।